कब था? मुझे जब भी फीवर आता है ना मेरे होंठ पे ये बन जाता है, सूजन आ जाती है और वो फूल के दवाई ली थी? छाला सा बन जाता है। कोई दवाई नहीं ली, कुछ नहीं लिया मैंने। अभी भी गर्म हवा आ रही है। हल्का है। आंखों के यहाँ पे इचिंग होती है यहाँ। एक बार वापस बोलेंगे तकलीफ? एक तो नाक बह रही है, नाक बह रही है, कंजेशन है बहुत ज़्यादा, गला चौक हो रहा है, नाक से सांस नहीं लिया यार, गला चौक है, आवाज़ बैठ रही है। कारण है बलगम आ रहा है, वीकनेस है। क्या? हाँ बहुत बहुत वीकनेस है। कंधों में दर्द है, थाइस में दर्द है। पेन जॉइंट, शोल्डर, कारण रहा है सीकर, धूल है? धूल है बहुत, प्रॉपर नींद नहीं हो रही मेरी। ये भी कारण है क्या? नींद नहीं हो रही है और धूल रही होगी और सीकर, और क्या टेंशन बता रहे थे? घर, वहाँ से सीकर से घर आना चाहिए। मैं यहाँ से परमानेंटली घर जाना चाहता हूँ। ये है मेन बात। ये भी एक बात है, मतलब डिजायर टू गो टू होम, और न्यू बिजनेस, फाइनेंशियल न्यू बिजनेस करना है। करना चाहता हूँ। बिजनेस के लिए करोगे ना? हाँ, कुछ भी काम हो, नया हो, मेरा हो, नहीं, किसी के मातहत ना हो। बिजनेस फाइनेंस। हवा से दर्द हो रहा है, छींकें आ रही है, रनिंग नोच। फैन चलाता हूँ तो बुरा लगता है, नहीं चलाऊँ तो कुछ देर में गर्मी लगने लग जाती है। फीवर भी है। कर लो तैयारी, आप तो चले जाओ। अच्छा, जा रहे हो आप? सीकर तो सुबह जाऊँगा। तो आज 2-2 घंटे से ले लूँगा भाई। ठीक है। 4-5 दिन 4। थोड़ी खांसी रहेगी, बाद में मैनेज कर लेना अपने आप में। खांसी में से मुझे अभी सिर्फ रेयरली हो रही है। हाँ, नहीं होगी, जाएगा तो होगी। तो यार हो गई, 10 हो गई, बस अब मैं आपको कह रहा हूँ 10। मुझे धूल से बहुत ज़्यादा दिक्कत है, छींकें बहुत आ रही है, छींकें बहुत ज़्यादा आ रही है। मतलब वहाँ पे जब मैं सुबह में उठता हूँ ना तो 20-25 छींकें आना तो आम सी बात है, और नाक में खुजली होती रहती है लगातार। वहाँ मेनली ये चीज़ है, वहाँ शायद पोल्यूशन ज़्यादा है, और वहाँ पे लोग क्या करते हैं, जहाँ मेरा घर है, जहाँ मैंने कमरा रखा है, वहाँ पे कूड़े वाले की गाड़ी नहीं